नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो बहुत ही खास वीडियो है, खासकर उन लोगों के लिए जिन्होंने अपना नया घर बनाना है या फिर नया घर खरीदना है या फिर अपने पुराने घर की रिपेयर करनी है। तो उन लोगों को जो हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं वो बातें उनके बहुत काम आएंगी। उनको वास्तु को लेकर जो भी उनके दिमाग में क्वेश्चन होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। आज तक हमें जिन लोगों ने जो जो पूछा है वो सभी हमने इस वीडियो में डाल दिया है कि वास्तु को लेकर कौन कौन सी बातें होती हैं जो ध्यान में रखनी होती है, चाहे हमने घर बनाना हो, चाहे खरीदना हो और चाहे रिपेयर करवाना हो। अगर फिर भी आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं, हम आपकी सभी बातों का जवाब देंगे। और साथ में ही अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। और अभी तक अगर आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं घर की रिपेयर की। अगर घर की रिपेयर कराते समय आपने कभी भी घर की सीढ़ियां या लेंटर में तोड़फोड़ करनी हो तो हमेशा ही इस बात का ध्यान रखें कि इससे पहले हमने एक उपाय करना होता है। अगर आप ये उपाय नहीं करते हैं तो आपके घर में किसी तरह की मिस हैपनिंग हो सकती है या किसी के साथ कोई एक्सीडेंट या कोई और तरह की हैपनिंग हो सकती है जिससे आपको नुकसान हो सकता है। ये उपाय उन लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है जिनकी कुंडलियों में राहु खराब होता है। अगर वो घर में रिपेयर करवाते समय कोई तोड़फोड़ शुरू करते हैं, चाहे वो सीढ़ियों को लेकर चाहे लेंटर को लेकर, उनको नुकसान होना लगभग तय ही होता है, लेकिन उनको ये पता नहीं होता। इसलिए आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि कोई भी रिपेयर करवाते समय या सीढ़ियों में या लेंटर में तोड़फोड़ करते समय ये एक उपाय है जो छोटा सा है। अगर वो आप कर लेते हैं तो आपको किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। इस उपाय के लिए आपको एक सफ़ेद कपड़ा चाहिए होगा, उसमें आपने थोड़े से जोम बांधकर उसके ऊपर एक नई ईंट रख देनी है और इस गांठ को आपने अंधेरे रूम में, अंधेरे कमरे में या अंधेरी जगह में रख देना है। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपको किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। नहीं तो जिनकी कुंडलियों में राहु खराब होता है उनको अक्सर देखा जाता है कि घर की रिपेयर शुरू करवाते ही कोई ना कोई एक्सीडेंट या किसी तरह का और नुकसान हो जाता है। इसलिए इससे बचने के लिए ये उपाय जरूर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की, जिसे हम ईशान कोण भी कहते हैं। इस कोण का स्वामी गुरु ग्रह है। ये कॉर्नर हमने बहुत ही पवित्र रखना होता है, साफ सुथरा रखना होता है और यहाँ पर नेचुरल लाइट होना बहुत ही जरूरी है। इस कोने पर ज़्यादा भार नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो कोई ना कोई नुकसान हो सकता है। घर के मुखिया को स्ट्रेस रह सकता है जिस कारण उनको ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है। इसलिए अगर हम बात करें तो इस कॉर्नर की, तो यहाँ मंदिर बहुत ही अच्छा समझा जाता है। यहाँ मंदिर बनाया जा सकता है क्योंकि ये मंदिर के लिए रिकमेंडेड कॉर्नर है। अगर यहाँ पे मंदिर होता है तो घर वालों को बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिलता है। अगर हम रसोई घर की बात करें तो रसोई घर यहाँ पे नहीं बनाया जा सकता। अगर आप यहाँ पे रसोई घर बनाते हैं तो घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम रहेंगी और जितने भी घर में बुजुर्ग होंगे उनकी हेल्थ भी ठीक नहीं रहेगी। अगर हम बेडरूम की बात करें तो बेडरूम यहाँ पे एवरेज रिजल्ट देगा। यहाँ पे बना हुआ बेडरूम बच्चे और बूढ़े यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर उसके अलावा कोई और यूज करता है तो उनको इनके बुरे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर हम स्टोर की बात करते हैं तो यहाँ पे स्टोर नहीं बनाया जा सकता क्योंकि स्टोर में हम अक्सर भारी सामान रखते हैं। इस कॉर्नर पर कभी भी ज़्यादा भार नहीं पड़ना चाहिए, इसलिए यहाँ पे स्टोर नहीं बनाना है। सीढ़ियों की बात करें तो यहाँ पे सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए। अगर यहाँ पे सीढ़ियाँ होती हैं तो घर के बड़े बुजुर्ग या घर के मुखिया को ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होंगी। ज़्यादातर माइग्रेन जो होती है समस्या, वो उनको का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम टॉयलेट्स की बात करें तो इस कॉर्नर में टॉयलेट्स भी रिकमेंडेड नहीं होती है। अगर यहाँ पे टॉयलेट्स होती है तो घर में स्ट्रेस बना रहता है
घर में कोई ना कोई बीमारी चलती रहती है और धन भी नहीं टिकता, धन की कमी भी देखने को मिलती है। अगर हम स्टडी रूम की बात करें तो स्टडी रूम के लिए ये कॉर्नर बहुत ही अच्छा होता है। अगर यहाँ पे स्टडी रूम होता है तो बच्चे बहुत ही अच्छी स्टडी करते हैं, हाई लेवल की स्टडी करते हैं और उच्च स्थान पर पहुंच जाते हैं। अगर हम ड्राइंग रूम की बात करें तो ड्राइंग रूम के लिए ये कॉर्नर एवरेज रिजल्ट देगा, ज़्यादा अच्छे ना ज़्यादा बुरे रिजल्ट देगा। अगर यहाँ पर बैठकर आप फाइनेंस से रिलेटेड कोई भी डिसीजन लेंगे तो अच्छे साबित होंगे। उसके अलावा अगर आप मैरिज या किसी और से रिलेटेड डिसीजन लेते हैं वो अच्छे साबित नहीं होंगे, इसलिए ड्राइंग रूम यहाँ पे एवरेज रिजल्ट देगा। तो दोस्तों ये था नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर, जिसको आप अलग अलग तरह से देख सकते हैं कि कौन सी जहाँ पर चीज़ होनी चाहिए। मंदिर होना चाहिए, बेडरूम हो सकता है, स्टडी रूम हो सकता है और ड्राइंग रूम एवरेज रिजल्ट देता है। और यहाँ पे रसोई नहीं होनी चाहिए, स्टोर नहीं होना चाहिए, सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए और टॉयलेट्स भी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपको बुरे रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं पूर्व कॉर्नर की, मतलब कि ईस्ट कॉर्नर, जिसे पूर्व कोण कहा जाता है। इस कॉर्नर का स्वामी सूर्य ग्रह होता है। अगर हम बात करें कि यहाँ पे हम क्या क्या बना सकते हैं तो मंदिर के लिए ये बहुत अच्छी जगह है। मंदिर यहाँ बनाने पर लोगों का समाज में बहुत ज़्यादा मान सम्मान होता है और धन भी बहुत ज़्यादा घर में आता है। लेकिन अगर हम रसोई की बात करें तो यहाँ पे रसोई नहीं बन सकती। यहाँ पे रसोई बनने से लोगों को अक्सर गवर्नमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। बेडरूम के लिए ये एवरेज होता है। अगर ये बेडरूम हम बुजुर्गों को या बच्चों को देते हैं तो अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, अदरवाइज नहीं तो इनके बुरे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और साथ में ही अगर हम स्टोर की बात करें तो स्टोर के लिए ये कॉर्नर अच्छा नहीं है, क्योंकि ये भारत कॉर्नर होना चाहिए। यहाँ पे ज़्यादा भार नहीं होना चाहिए और साथ में ही अगर सूर्य की रोशनी जहाँ पे आती है तो बहुत अच्छा है। अगर हम यहाँ पे स्टोर बनाते हैं तो वो वहाँ पे हम भारी चीज़ें रखते हैं, जिस कारण हमें समाज में अच्छे रिजल्ट नहीं देखने को मिलेंगे और हमारे बिजनेस में भी प्रॉब्लम आएंगी। सीढ़ियों की बात करें तो सीढ़ियों यहाँ पर बिल्कुल नहीं बननी चाहिए। सीढ़ियों के यहाँ बनने पर हमें अपने मान सम्मान से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, समाज में हमारी इज्जत नहीं रहेगी और साथ में ही हमारे धन की भी कमी हमें देखने को मिलेगी। और अगर हम बात करें टॉयलेट्स की तो टॉयलेट्स भी इस कॉर्नर में नहीं रिकमेंडेड की जाती, क्योंकि यहाँ पे टॉयलेट्स होने से समाज में बहुत ज़्यादा मान सम्मान खराब होता है, हमारी बेइज्जती होती है। बिजनेस में भी लोग हम पर विश्वास नहीं करते हैं, बिजनेस में भी हमें प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर हम स्टडी रूम की बात करें तो यहाँ पे एवरेज रिजल्ट देखने को मिलेंगे। एक हद तक तो यहाँ पे स्टडी रूम ठीक होता है जब हम कंपटीशन के लिए एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तब यहाँ पे स्टडी रूम अच्छा होता है, अदरवाइज यहाँ पे अच्छा नहीं होता। ड्राइंग रूम को लेकर बात करें तो ड्राइंग रूम के लिए ये कॉर्नर अच्छा है, ड्राइंग रूम यहाँ बनाया जा सकता है। अगर यहाँ पे ड्राइंग रूम होता है तो हमें बिजनेस से रिलेटेड डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो कुल मिलाकर बात करें तो पूर्व कॉर्नर में रसोई, स्टोर, सीढ़ियाँ और टॉयलेट नहीं होनी चाहिए। बाकी अगर हम और कुछ बनाते हैं तो वो हमें अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं साउथ ईस्ट की, जिसे हम दक्षिण पूर्व कॉर्नर कहते हैं। इसे अग्निकोण भी कहा जाता है। इस कॉर्नर का स्वामी शुक्र ग्रह होता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें मंदिर की तो मंदिर कभी भी साउथ ईस्ट कॉर्नर में नहीं रिकमेंड किया जाता, क्योंकि मंदिर में हम भगवान की पूजा करते हैं जो कि गुरु ग्रह से रिलेटेड होता है। गुरु और शुक्र आपस में शत्रु होते हैं, जिस कारण अगर यहाँ पे मंदिर हो तो घर में फाइनेंस को लेकर प्रॉब्लम बनी रहती है और घर की स्त्रियों की सेहत भी अच्छी नहीं रहती है। अगर हम रसोई घर की बात करें तो रसोई घर के लिए ये बहुत अच्छा कॉर्नर होता है। रसोई घर यहीं पे ही होना चाहिए। अगर यहाँ पे रसोई घर होता है तो घर वालों की सेहत अच्छी रहती है और स्त्रियों भी खूब फलती फूलती है और साथ में ही बिजनेस बहुत अच्छा रहता है और धन भी खूब आता है।
और अगर हम बेडरूम की बात करें तो बेडरूम के लिए ये बहुत बुरा कॉर्नर माना जाता है। अगर यहाँ पे बेडरूम होता है, जो भी इस बेडरूम में सोएगा वो गलत कामों में इन्वॉल्व हो जाता है, इसलिए यहाँ पे बेडरूम नहीं होना चाहिए। स्टोर की बात करें तो अगर यहाँ पे स्टोर होता है तो घर में रहने वाली स्त्रियों की सेहत अच्छी नहीं रहती है, इसलिए यहाँ पे स्टोर नहीं होना चाहिए। सीढ़ियों की बात करें तो सीढ़ियों को लेकर भी ये कॉर्नर अच्छा नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ पे सीढ़ियाँ होती हैं तो घर की स्त्रियों पर बुरा प्रभाव पड़ता है और साथ में ही उनकी सेहत और उनकी शादी को लेकर भी प्रॉब्लम्स बनी रहती है, इसलिए यहाँ पे सीढ़ियाँ भी नहीं होनी चाहिए। टॉयलेट्स की बात करें तो उसके लिए भी ये कॉर्नर अच्छा नहीं है, यहाँ पे टॉयलेट्स नहीं होनी चाहिए। अगर यहाँ पे टॉयलेट्स होती हैं तो घर की स्त्रियों की मान मर्यादा खतरे में ही रहती है, इसलिए यहाँ पे टॉयलेट्स नहीं होनी चाहिए। स्टडी रूम की बात करें तो ये कॉर्नर स्टडी रूम के लिए भी अच्छा नहीं है। यहाँ पे अगर स्टडी रूम होता है तो बच्चे गलत कामों में इन्वॉल्व हो जाते हैं। ज़्यादातर देखा जाता है आतंकी गतिविधियों में ऐसे बच्चे इन्वॉल्व होने की आशंका बनी रहती है, इसलिए यहाँ पे स्टडी रूम नहीं होना चाहिए। ड्राइंग रूम की बात करें तो उसके लिए भी ये कॉर्नर अच्छा नहीं है। अगर यहाँ पे ड्राइंग रूम होता है तो आदमी फ्रॉडी कामों में इन्वॉल्व हो जाता है। जो भी यहाँ पे रह के डिसीजन किए जाते हैं वो गलत कामों को लेकर ही किए जाते हैं, इसलिए यहाँ पे ड्राइंग रूम भी नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर बात करें तो साउथ ईस्ट कॉर्नर केवल रसोई घर के लिए ही अच्छा होता है, बाकी और कुछ यहाँ पे नहीं होना चाहिए, या फिर इसको खाली छोड़ देना चाहिए, नहीं तो इसके बुरे रिजल्ट ही देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं साउथ कॉर्नर की, जिसे दक्षिण कोण कहा जाता है। इस कॉर्नर का स्वामी मंगल ग्रह होता है। तो अगर हम बात करें मंदिर की तो यहाँ मंदिर नहीं बनाया जाता। अगर यहाँ पे मंदिर होता है तो लोगों का बिजनेस में रुझान कम हो जाता है, बिजनेस को लेकर उनके अच्छे रिजल्ट नहीं देखने को मिलते। अगर यहाँ पे रसोई घर होता है तो वो भी यहाँ पे अच्छा नहीं समझा जाता। लोग मनी माइंडेड बन जाते हैं और साथ में ही सभी का माइंड जो है बिजनेस को लेकर ही चलता रहता है। और बेडरूम की बात करें तो बेडरूम भी यहाँ पे अच्छा नहीं होता। लोगों को अक्सर यहाँ पे नींद नहीं आती। जो भी इस कॉर्नर में बेडरूम में सोएगा उसकी नींद अच्छी नहीं होगी, उसके दिमाग पर कोई ना कोई स्ट्रेस बना रहेगा। ज़्यादातर देखा जाता है कि बीपी की प्रॉब्लम्स हो जाती है। स्टोर की बात करें तो स्टोर को लेकर ये बहुत अच्छा कॉर्नर होता है। स्टोर में हमने भारी वस्तुएं रखनी होती है, तो इस कॉर्नर में जितना ज़्यादा बार होगा बिजनेस के लिए उतना ही ये अच्छा समझा जाता है, इसलिए यहाँ पे स्टोर बनाया जा सकता है। सीढ़ियों की बात करें तो सीढ़ियों के लिए भी ये कॉर्नर अच्छा समझा जाता है। सीढ़ियाँ जितनी ज़्यादा भारी होंगी उतना ही ज़्यादा बिजनेस आदमी का चलेगा, इसलिए सीढ़ियों के लिए कॉर्नर अच्छा है। टॉयलेट्स की बात करें तो टॉयलेट्स को लेकर ये कॉर्नर अच्छा नहीं है। अगर यहाँ पे टॉयलेट्स होती हैं तो लोग बिजनेस को लेकर आप पर भरोसा नहीं करेंगे, आपकी मार्केट में क्रेडिबिलिटी कम होती जाएगी। स्टडी रूम की बात करें तो यहाँ पर रहकर बच्चे स्टडी अच्छी नहीं कर पाते, बीच में ही छोड़कर बिजनेस में चले जाते हैं, इसलिए ये स्टडी के लिए अच्छा नहीं है। ड्राइंग रूम की बात करें तो ड्राइंग रूम के लिए भी ये कॉर्नर अच्छा नहीं है। यहाँ पर केवल बिजनेस की ही बातें होंगी और किसी तरह की कोई बात ड्राइंग रूम में नहीं डिस्कस की जाएगी, इसलिए ये ड्राइंग रूम के लिए भी कॉर्नर अच्छा नहीं है। कुल मिलाकर बात करें तो दक्षिण कोण में सीढ़ियाँ और स्टोर बनाया जा सकता है, बाकी के लिए ये कॉर्नर अच्छा नहीं है। अगर आप कोई मकान ले रहे हैं या बना रहे हैं तो इस बात को जरूर ध्यान में रखें। अब हम बात करते हैं साउथ वेस्ट कॉर्नर की, जिसे हम दक्षिण पश्चिम कोण भी कहते हैं। इस कॉर्नर का स्वामी राहु होता है। मंदिर को लेकर बात करें तो यहाँ पे मंदिर बिल्कुल नहीं बनाया जाता, क्योंकि राहु और गुरु आपस में शत्रु होते हैं, इसलिए अगर यहाँ पे मंदिर होता है तो वो बहुत ही घातक साबित हो सकता है। घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ सकती है। रसोई घर की बात करें तो यहाँ पे रसोई घर नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पे रसोई घर होता है तो घर की स्त्रियों का करैक्टर अच्छा नहीं समझा जाता, घर की स्त्रियों का करैक्टर खराब हो सकता है। बेडरूम की बात करें तो बेडरूम के लिए ये बहुत ही अच्छा कॉर्नर है।
यहाँ पे मास्टर बेडरूम बनाया जाता है। अगर यहाँ पे बेडरूम हो, जो भी वो इस बेडरूम में सोएगा उसी की ही घर में चलेगी, इसलिए इसे मास्टर बेडरूम के लिए यूज किया जा सकता है। स्टोर की बात करें तो इस कॉर्नर को भारी बनाया जा सकता है। जितना ज्यादा भारी बनाया जाए, इस कॉर्नर पे जितना ज्यादा भार रखा जाए उतना ही अच्छा होता है, इसलिए यहाँ पे स्टोर बनाया जा सकता है। सीढ़ियों की बात करें तो सीढ़ियों के लिए ये भी बहुत अच्छी जगह है। जितनी भारी सीढ़ियां यहाँ पे होंगी उतना ही ज्यादा बिजनेस में लाभ प्राप्त होगा। टॉयलेट्स की बात करें तो टॉयलेट्स यहाँ पे नहीं बनानी चाहिए। अगर यहाँ पे टॉयलेट्स होती है तो घर में किसी न किसी को अचानक कोई ना कोई प्रॉब्लम आती रहेगी। अगर किसी को कोई बीमारी होती है तो वो जल्दी से डायग्नोज नहीं हो पाएगी। स्टडी रूम की बात करें तो यहाँ पे स्टडी रूम नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्टडी रूम अगर यहाँ पे होता है तो बच्चों की स्टडी बीच में ही छूट जाती है, कभी भी वो अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाते। ड्राइंग रूम को लेकर ये एवरेज जगह है। यहाँ पे ड्राइंग रूम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अगर यहाँ पे ड्राइंग रूम होता है तो अगर आपके घर में कोई मिलने आपको आता है या आपके घर में गेस्ट आते हैं, वो जल्दी वापस नहीं जाएंगे, आपको उनकी बात सुननी पड़ेगी, वो आपकी बात नहीं सुनेंगे, इसलिए यहाँ पे ड्राइंग रूम अच्छा नहीं समझा जाता। लेकिन अगर हम बिजनेस को लेकर बात करें तो इसके यहाँ पे ड्राइंग रूम होना ठीक होता है। बिजनेस को लेकर यहाँ पे अच्छे रिजल्ट लिए जा सकते हैं और यहाँ पे जो भी ड्राइंग रूम में बिजनेस को लेकर डिसीजन होते हैं वो ज्यादातर सही साबित होते हैं, इसलिए ड्राइंग रूम यहाँ पे एवरेज रिजल्ट देता है। बेडरूम, स्टोर और सीढ़ियों के लिए बहुत अच्छी जगह है, लेकिन यहाँ पे मंदिर, रसोई घर और स्टडी रूम नहीं होना चाहिए। इस बात को ध्यान में रखते हुए इस कॉर्नर को यूज करें, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉर्नर है। अगर यहाँ पे कोई गलत चीज बन जाए, मंदिर बन जाए या रसोई बन जाए, तो उसके बहुत गलत रिजल्ट और घातक रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं वेस्ट कॉर्नर की, जिसे पश्चिम कोण कहा जाता है। इस कॉर्नर का स्वामी शनि ग्रह होता है। यहाँ पे अगर मंदिर हो तो आपको फाइनेंस को लेकर हमेशा ही प्रॉब्लम बनी रहेगी, कभी भी अच्छे रिजल्ट मंदिर यहाँ पे नहीं देता है। रसोई घर यहाँ पे बहुत ही घातक साबित हो सकता है। अगर यहाँ पे रसोई घर होता है तो अक्सर घरों में देखा जाता है डिवोर्स हो जाते हैं। ज्यादातर तलाक इसी कारण ही होते हैं, क्योंकि यहाँ पे रसोई घर होता है, मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चलती है। अगर यहाँ पे रसोई घर हो, बेडरूम के लिए भी ये भी अच्छा स्थान नहीं है। अगर यहाँ पे बेडरूम होता है तो घर में बच्चों को लेकर प्रॉब्लम आती है। ज्यादातर न्यूली मैरिड कपल को बच्चे नहीं होते हैं अगर यहाँ पे बेडरूम हो। स्टोर के लिए ये बहुत ही अच्छा स्थान है, क्योंकि पश्चिम जितना ज्यादा भारी होगा उतना ही बढ़िया होता है बिजनेस को लेकर और धन को लेकर, इसलिए यहाँ पे स्टोर बनाया जा सकता है। सीढ़ियों को लेकर भी ये बहुत अच्छी जगह है। जितनी भारी सीढ़ियां यहाँ पे होंगी उतना ही ज्यादा घर में धन आएगा और घर में सुख शांति बनी रहेगी। टॉयलेट्स को लेकर भी ये बहुत अच्छी जगह है। यहाँ पे टॉयलेट्स बनाई जा सकती है। टॉयलेट्स यहाँ पे हो तो घर में अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं, चाहे वो फाइनेंस को लेकर हो, चाहे वो बिजनेस को लेकर हो। स्टडी रूम के लिए ये अच्छा स्थान नहीं है। स्टडी कभी भी कंप्लीट नहीं होती अगर यहाँ पे स्टडी रूम हो, और ज्यादातर बच्चों का ध्यान स्टडी में नहीं लगता है अगर वो यहाँ पर बैठकर पढ़ते हैं। ड्राइंग रूम के लिए ये स्थान अच्छा है। अगर यहाँ पे ड्राइंग रूम होता है तो बिजनेस को लेकर बहुत अच्छे अच्छे डिसीजन लिए जाते हैं, जिनसे हमेशा ही लाभ प्राप्त होता है। तो कुल मिलाकर बात करें तो वेस्ट कॉर्नर जो होता है वहाँ पर स्टोर, सीढ़ियाँ, टॉयलेट्स और ड्राइंग रूम बनाया जा सकता है, लेकिन मंदिर, रसोईघर, बेडरूम और स्टडी रूम नहीं बनाया जा सकता। इसलिए इन बातों को ध्यान में रखते हुए ही आप नए घर में जाएं और नया घर बनाते समय इन बातों को ध्यान में रखते हुए ही ये चीजें बनाएं, तो ही आपको लाभ मिल सकता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर की, जिसे उत्तर पश्चिम कोण कहा जाता है। इस कॉर्नर का स्वामी चंद्र ग्रह होता है। अगर हम मंदिर की बात करें तो मंदिर को लेकर ये एवरेज जगह होती है। अगर यहाँ पे मंदिर होता है तो घर के बच्चे थोड़े इंटेलिजेंट होते हैं, लेकिन धन की कमी थोड़ी रहती है। रसोई घर की बात करें, क्योंकि ये वायु तत्व यहाँ पे होता है, वायु और
अग्नि तत्व आपस में मित्र होते हैं, इसलिए यहाँ पे रसोई बनाई जा सकती है। लेकिन एक बात का हमेशा ही ध्यान रखा जाता है, अगर गलती से घर में कोई लड़ाई झगड़ा हो और आप उस पर काबू ना पाए तो वो लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, क्योंकि जो अग्नि होती है वो वायु से फैल जाती है। इसलिए यहाँ रसोई घर होने का एक ही नुकसान होता है कि घर में लड़ाई झगड़ा हो तो उससे तुरंत कंट्रोल कर लेना चाहिए, नहीं तो उसके बहुत घातक रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अदरवाइज यहाँ पे रसोई घर अच्छे रिजल्ट देता है। बेडरूम की बात करें तो यहाँ पे बेडरूम केवल न्यूली मैरिड कपल के लिए ही अच्छा समझा जाता है, या फिर उनके लिए जिनको अभी बच्चे नहीं हुए होते या बच्चे होने में प्रॉब्लम हो रही होती है। तो इस स्थान पर अगर बेडरूम बना दिया जाए, उनको सुला दिया जाए, तो ये प्रॉब्लम बच्चों से रिलेटेड उनकी सोल्व हो जाती है। स्टोर को लेकर बात करें तो यहाँ पे स्टोर नहीं बनाया जाता, क्योंकि जितना भारी सामान हम स्टोर में रखेंगे उतना ही हमारे बच्चों को प्रॉब्लम आएगी, इसलिए यहाँ पे स्टोर नहीं बनाया जाता। सीढ़ियों की बात करें तो सीढ़ियाँ जितनी ज़्यादा भारी इस स्थान में होंगी उतनी ज़्यादा बच्चे बीमार रहेंगे, बच्चों को लेकर प्रॉब्लम आएंगी, इसलिए यहाँ पे सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए। टॉयलेट्स यहाँ पे बनाई जा सकती है, टॉयलेट्स के लिए अच्छे स्थान है ये, लेकिन जो टॉयलेट सीट होती है वो दक्षिण दीवार के साथ ही लगी होनी चाहिए, तो भी तभी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। स्टडी रूम की बात करें तो स्टडी रूम के लिए ये कॉर्नर अच्छा नहीं है। अगर यहाँ पे स्टडी रूम होता है तो बच्चों का माइंड कभी भी स्टडी में नहीं लगता, इसलिए उनके रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते उनको स्टडी को लेकर। ड्राइंग रूम के लिए ये भी अच्छा कॉर्नर नहीं है, इसलिए यहाँ पर अगर ड्राइंग रूम हो तो बिजनेस को लेकर या और मैरिज को लेकर किसी तरह का कोई डिसीजन आप यहाँ पे लेते हैं तो वो अच्छा साबित नहीं होता। इसलिए नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में आप मंदिर बना सकते हैं, रसोई घर भी बना सकते हैं, बेडरूम भी बना सकते हैं, टॉयलेट्स भी बना सकते हैं, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। यहाँ पे सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए, स्टोर नहीं होना चाहिए, स्टडी रूम और ड्राइंग रूम नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपको बुरे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं नॉर्थ कॉर्नर की। नॉर्थ कॉर्नर मतलब उत्तर कोण। यहाँ का स्वामी बुध ग्रह होता है और यहाँ का देवता कुबेर होता है। धन को लेकर ये कॉर्नर बहुत ही अच्छा माना जाता है। अगर यहाँ पे मंदिर होता है तो वो अच्छा ही समझा जाता है। यहाँ पे मंदिर होने से घर में धन खूब आता है, लेकिन लोग यहाँ पे रहने वाले लोग मनी माइंडेड बन जाते हैं। रसोई घर यहाँ पे नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पे रसोई घर होता है तो घर की स्त्रियां आपके धन में इन्वॉल्व हो जाएंगी, फाइनेंस में इन्वॉल्व हो जाएंगी और बिजनेस में इन्वॉल्व हो जाएंगी, जो अच्छा नहीं समझा जाता, जिस कारण बिजनेस अच्छा नहीं चलेगा। इसलिए यहाँ पे रसोई घर नहीं होना चाहिए। बेडरूम यहाँ पे एवरेज रिजल्ट देता है। अगर यहाँ पे बेडरूम होता है तो आदमी को ज्यादा नींद नहीं आती है, उनका माइंड हमेशा ही बिजनेस के बारे में सोचता रहता है, धन के बारे में सोचता रहता है, जिस कारण माइंड पे स्ट्रेस बना रहता है। स्टोर की बात करें तो यहाँ पे अगर स्टोर होता तो बिजनेस में रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, फाइनेंस से संबंधित समस्या आ सकती है, इसलिए यहाँ पे स्टोर नहीं होना चाहिए। स्टोर के होने से आदमी पर नए कर्ज चढ़ते रहते हैं, जिसे वो अच्छा नहीं समझता और धन को लेकर उनको चिंता सताती रहती है। सीढ़ियां यहाँ पे होने से आदमी के ऊपर कभी भी कर्ज नहीं उतरता। धन की हमेशा ही कमी रहती है, जितना मर्जी धन आ जाए टिकता ही नहीं है, इसलिए यहाँ पे सीढ़ियां नहीं होनी चाहिए। टॉयलेट्स भी यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। टॉयलेट्स यहाँ पे होने से घर में खर्चे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और धन कभी भी नहीं टिक पाता और बिजनेस को लेकर भी समस्याएं आती रहती हैं। स्टडी रूम के लिए ये बहुत ही अच्छा कॉर्नर है। अगर यहाँ पे स्टडी रूम होता है तो बच्चे बहुत हाई लेवल की स्टडी करते हैं और बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं। ड्राइंग रूम की बात करें तो उसके लिए भी ये अच्छा कॉर्नर है। यहाँ पे बैठ के लिए गए डिसीजन बहुत अच्छे साबित होते हैं, चाहे वो किसी भी क्षेत्र के रिलेटेड हो। इसलिए उत्तर कॉर्नर की बात करें तो यहाँ पे रसोई घर नहीं होना चाहिए, स्टोर नहीं होना चाहिए, सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए और टॉयलेट्स नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा मंदिर, बेडरूम, स्टडी रूम और ड्राइंग रूम यहाँ बना सकते हैं। जब भी आप नया घर लें या घर में कोई रिपेयर करवाएं या फिर
अगर घर को नया बना रहे हैं तो आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तभी आपको लाभ मिल सकता है। तो दोस्तों ये था कंप्लीट वास्तु। चाहे आप घर ले रहे हो, चाहे घर बना रहे हो, चाहे घर की रिपेयर करवा रहे हो, अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आप वास्तु से बहुत अच्छा लाभ ले सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलें, और साथ में ही अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपने कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो आपको जब भी हम और कोई नई वीडियो डालेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।